السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بالعالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على نبينا الكريم نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. محترم سامعین کرام، آج کے اس درس میں جیسا کہ آپ سبھی لوگوں کو پتہ ہے کہ آج کا مضمون ہے عید الفطر کے احکام اور مسائل. انشاءاللہ میں اس موضوع کو تین اہم نقطوں میں سمیٹنے کی کوشش کروں گا. پہلا نقطہ یا پہلی پوائنٹ یہ ہے کہ عید کی مشروعیت اور اس کی حکمتیں کیا ہیں. دوسرے، عید الفطر کے بعض اہم احکام کیا ہیں. تیسرا نقطہ انشاءاللہ اس بات میں مشتمل ہوگا کہ عید الفطر کے آداب کیا ہیں. پہلا نقطہ کہ عید الفطر کی مشروعیت اور حکمتوں کے بارے میں. عید ہم کسے کہتے ہیں؟ عید اصل میں یہ ہے عربی لفظ ہے عاد یعود سے، اس کے معنی بار بار آنا، کیونکہ عید کا دن یہ سال میں ہر سال لوٹ کر آتا ہے، اس کو عید کہا جاتا ہے. ایسے جمعہ کو بھی عید کہا جاتا ہے کیونکہ ہر ہفتے میں وہ پلٹ کر آتا ہے. تو جو بھی چیز ہفتے میں یا سال میں بار بار پلٹ کر آئے اور اس کا اہتمام کیا جائے اس کو عید کہا جاتا ہے. اور عید الفطر اور عید الاضحیٰ یہ دونوں اضافت کی بنا پر رکھ دیے گئے. عید الفطر چونکہ اس کا تعلق زکاۃ الفطر سے بھی ہوتا ہے، اس لیے اس کو فطر کہا گیا، جبکہ عید الاضحیٰ میں عید کا تعلق قربانی اور اضحیہ سے ہوتا ہے، لیے اس کو عید الاضحیٰ کہا گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو اس دن وہ مدینہ کے لوگ جاہلیت کے زمانے سے دو دن کا بڑا اہتمام کرتے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے ان دونوں دنوں کے بدلے اس سے بہتر چیز تمہارے لیے مشروع قرار دیا ہے. اور دونوں دن کون سے دن ہیں؟ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دن. تو یہ حدیث در حقیقت دلالت کرتی ہے عید کی مشروعیت پر اور اس کے اہتمام کرنے پر. زمانے جاہلیت سے اہل مدینہ جن دو دنوں کا اہتمام کرتے تھے اس کے بدلے اللہ رب العالمین نے ان کے لیے یہ دونوں عید مشروع قرار دیے. عید کے مشروع قرار دینے کی بہت ساری حکمتیں ہیں جن کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے اسے مشروع قرار دیا ہے. ان میں سے سب سے پہلی چیز یہ کہ یہ اسلام کے شاعر میں سے ایک اہم شعیرے کی طرف اشارہ کرنا ہے. یعنی عید یہ امت اسلام کے ان عبادات میں سے ایک ہے جس کی وجہ سے امت اسلامہ پہچانی جاتی ہے، جانی جاتی ہے. دوسرا، اس کی حکمت یہ تھی کہ پورے تو امت مسلمہ ایک دن یا سال میں دو دن ان کا ایک تجمع ہو، اکٹھا ہو، آپس میں ایک دوسرے سے ملاقات کریں تاکہ اسلام کے دشمنوں کو یہ پتہ چلے کہ مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت ہے جس کے اندر باہم بڑا اتحاد اور آپسی تال میل ہے. اس لیے عید کے دن جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ملے تو بڑی محبت کے ساتھ، گرم جوشی کے ساتھ ملے، اس کو مبارکبادی دے اور بظاہر نظر آئے کہ واقعی دو جسم اور ایک جان ہے. جسم ان کے مختلف ہیں لیکن یہ ایک جان ہے، اس طرح ہمیں نظر آنا چاہیے. اور تیسری حکمت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سے مطالبہ کیا کہ ہم 30 دن اس کے لیے صبح صادق سے لے کر غروب شمس تک اپنے تمام حلال چیزوں کو چھوڑ دیں. تو جب اللہ رب العالمین کی اطاعت میں ہم نے ایک مہینے کے لیے اپنی تمام حلال چیزوں کو صبح صادق سے غروب شمس تک چھوڑ دیا تو اللہ رب العالمین نے بطور انعام، بطور عطیہ اور بخشش کے اللہ رب العالمین نے عید الفطر کا دن ہمارے لیے نوازا تاکہ ہم اس دن خوشیاں منا سکیں ان تمام دنوں کے بدلے جس دنوں ہم اللہ رب العالمین کے لیے بھوکے اور پیاسے رہے. یہ چند اہم حکمتیں تھیں. اور ایک اہم حکمت یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک کے شکر کے طور پر ہم عید الفطر کا دن مناتے ہیں کیونکہ اللہ رب العالمین نے ہمیں توفیق دی کہ ہم ایک مہینے اس کی عبادت کر سکیں. تو ہم جب کوئی بڑا کام کر لیتے ہیں، بڑی چیز ہم انجام دے دیتے ہیں تو بطور تشکر ہم اللہ رب العالمین کے لیے بھی شکریہ کا دن ہے کہ ہم اس کے لیے شکر گزار ہوتے ہیں. تو یہ تھیں عید کی مشروعیت اور اس کی حکمتیں. اب دوسری چیز یا دوسرا پوائنٹ جو میرا تھا کہ عید کے احکام. عید کے احکام کی ابتدا شوال کی چاند سے ہوتا ہے. جب ہم شوال کی چاند دیکھ لیتے ہیں تو وہاں سے
और रमजान का महीना ख़त्म हो जाता है और शवाल के महीने में दाखिल हो जाता है। और जैसे हम चांद देख लेते हैं, जैसे हमारे लिए ईद से मुतालिक अहकाम मसाइल की शुरुआत हो जाती है, और ये मालूम है कि शवाल के दाखिले की पहचान दो ज़रायों के ज़रिए में से एक ज़रिया के ज़रिया होती है, या तो रमज़ान का महीना 30 पूरा हो जाए, तो जब रमज़ान का महीना 30 पूरा हो गया तो बिला शुबा 30 की शाम ये शवाल की पहली रात होगी, और या तो महीना 29 का हो और शवाल की चांद देख लिया गया, जिसको दो अदालतमंद लोग गवाही दे दें कि हमने चांद देख लिया। तो इस तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि तुम चांद देखकर रोज़े रखो और चांद देखकर रोज़े तोड़ो, और अगर किसी वजह से तुम 29 का चांद ना दे सको, बदली हो जाए या कोई दूसरी वजह हो जाए, तो फ़क़ुल इद्दत 30, तो तुम 30 के महीने पूरा करो। तो 29 को या तुम्हें चांद नज़र आए या फिर हम 30 के महीने पूरा करेंगे। अब चांद से मुतालिक भी कुछ अहकाम मसाइल है, लेकिन यहाँ मौजूद में उसका छेड़ना मुनासिब नहीं है। हमने अब चांद देख लिया, बज़ाते खुद देख लिया, या मुसलमानों की जमात ने देख लिया, या जो सोसाइटियाँ और तंजीमें हैं जो इसका अहतमाम करती हैं उन्होंने ऐलान कर दिया, तो अब हम चांद के देखने का एतबार कर लिए। अब सबसे पहली चीज़ चांद देखते ही हमारे लिए क्या होती है, तकबीरात का पुकारना होता है। तकबीरात का पुकारना होता है, इद्दत व लितकब्बरुल्लाह अला मा हदाकुम, यानी जब तुम इद्दत को पूरी कर लो तो तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन की तकबीर पुकारो जो अल्लाह तआला ने तुम्हें हिदायत दी है। तो 29 के बाद या 30 के बाद हमने इद्दत को पूरा कर लिया। इद्दत क्या था, 30 दिन या 29 दिन का रोज़ा था। अब हमें क्या करना है, ग़ुरूब शम्स के बाद तकबीरात पुकारना है। तकबीरात के सीगे क्या है, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। चांद देखने के बाद हम इन तकबीरात को पुकारेंगे, और इन तकबीरात को कब तक पुकारते रहेंगे, जब तक ईद उल फितर की नमाज ना हो जाए। ईद उल फितर की नमाज होते ही ये ख़त्म हो जाती, ईद उल फितर की नमाज होती ही तकबीरात ख़त्म हो जाती। अल्लाह के रसूल की हदीस है कि अल्लाह के रसूल तकबीर पुकारते थे यहाँ तक ईद की नमाज ख़त्म हो जाती थी। साहबे कराम में से बहुत सारे साहबे कराम का मामूल था कि जब वो शवाल की चांद देखते थे तो तकबीरात पुकारना शुरू कर देते थे। और ये मसला तकरीबन मुत्तफ़क़ अलैह है, मुतकद्दमीन मुतअख़्खिरीन में बहुत सारे लोग इस तरफ गए हैं। मुआसिर उलमा में से अल्लामा इब्ने बाज़, इब्ने मुसैमीन, अल्लामा सनानी, अल्लामा शौकानी और अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह की तरफ का भी इसी तरह मैलान है कि हम तकबीरात उस वक्त पुकारना शुरू करेंगे और ईद की नमाज तक पुकारेंगे। तो ईद के अहकाम में से पहली चीज़ ये है कि जब चांद देख लें या चांद का आपको मौसूक और सिका ज़राए से ख़बर मिल जाए कि चांद निकल आया है, तो आप तकबीरात पुकारना शुरू कर दें। दूसरी चीज़ क्या है, ज़कातुल फ़ित्र है। ज़कातुल फ़ित्र की अदायगी के लिए दो वक्त मुतय्यन है, मतलब दो वक्त उलमा ने बताया। एक वक्त है ग़ुरूब शम्स, यानी 29वीं या 30वीं रात को ग़ुरूब शम्स के बाद निकालना, ये जायज़ है। और अफजल बताते हैं कि फजर की नमाज के बाद से लेकर मुसल्ला यानी ईदगाह की तरफ निकलने से पहले ये हमें ज़कातुल फ़ित्र निकालना है। अल्लाह के रसूल सल्लम की हदीस है कि अल्लाह ने फरमाया कि ज़कातुल फ़ित्र वाजिब है हर मुसलमान पर, आकिल पर, बालिग पर, आज़ाद और ग़ुलाम सब पर ज़कातुल फ़ित्र वाजिब है। तो जब हम चांद देख लें और हमने ज़कातुल फ़ित्र निकाला है, तो हमारी पहली कोशिश होनी चाहिए कि हम ज़कातुल फ़ित्र निकाल दें। ज़कातुल फ़ित्र हर मर्द मुसलमान, मर्द औरत मुसलमान, आकिल छोटा बड़ा सब पर अल्लाह तआला ने फ़र्ज़ किया है। और एक सा खजूर है या जौ है या पनीर है या उसके मुसाबिक चीज़ें हैं। अब सवाल है कि ज़कातुल फ़ित्र किसमें से निकाला जाए, इसमें उलमा के इज्तिहादात मुख्तलिफ़ हैं। अक्सर उलमा इस बात के कायल हैं कि गल्ले जो हम खाते हैं, ग़िज़ाई अज़नास जो हम खाते हैं, गेहूँ चावल, उसमें निकालना चाहिए। कुछ मुआसिर उलमा का इज्तिहाद है कि नहीं, हमें नक़द निकालना चाहिए, जो नक़द ज़्यादा औला है। बहरहाल किसी भी सूरत में आप निकालेंगे, दोनों अल्लाह तआला के यहाँ कबूल है। अलबत्ता नुसूस में अक्सर ग़िज़ाई अज़नास का ज़िक्र मिलता है, यानी जो चीज़ें आप खा रहे हैं, तो आप उनमें से ज़कात निकालें। एक बात और बता दूँ, जिस तरह ज़कात निकालना आप पर फ़र्ज़ है, इस तरह ज़कात को ज़कात की मुस्तहिक़ीन तक पहुँचाना भी आपके लिए ज़रूरी है।
خاص طور پر زکات الفطر کی بات ہے, طہرت للصائم و طعمت للمساکین, یہ روزے دار کے لیے پاکیزگی کا ذریعہ ہے اور مسکینوں کا کھانا ہے بھی ہے. اور اس کی حکمتوں میں سے یہ حکمت ہے کہ عید کے دن خوشیوں میں سب لوگ شامل ہو جائیں, امیر بھی شامل ہو, غریب بھی شامل ہو, نادار بھی شامل ہو, مالدار بھی شامل ہو. تو اگر آپ نے زکوٰۃ مستحقین تک نہیں پہنچایا تو مستحقین کی عید نہیں ہو پائے گی. اس لیے جس طرح آپ پر زکوٰۃ الفطر نکالنا, ایسے ضروری ہے کہ آپ مستحقین تک زکوٰۃ الفطر پہنچا دیجئے. ایک شکایت میں کر لوں آپ لوگوں سے, آج کے دور میں جو مدارس کے سفرا آتے ہیں, چندہ کرنے والے ہوتے ہیں, ہمارے مسلمانوں کی اکثریت ان کو بڑی حقیر نگاہ سے دیکھتی ہے, بہت حقیر نگاہ سے دیکھتی ہے. دیکھیں ایک بات بتا دوں, سفرا میں سے کوئی ایماندار ہے یا نا ایماندار, اس کا فیصلہ آپ نہیں کریں گے, کون کرے گا؟ اللہ تعالیٰ کرے گا. لیکن یہ سفرا آئے ہیں کس لیے؟ زکوٰۃ کو وصول کرنے کے لیے. تو آپ کا تعامل ان کے ساتھ اچھا ہونا چاہیے. ان کے اعمال کے آپ سوال کرنے والے نہیں ہوں گے, لیکن آپ اپنے بارے میں سوال کریں گے. تو اگر یہ سفرا نہ ہوتے تو ہمیں ایک پریشانی اور ہوتی کہ ہم اپنی زکوٰۃ کہاں تک پہنچائیں. تو یہ میں کہہ رہا ہوں زکوٰۃ دینا جس طرح ضروری ہے, اسے زکوٰۃ کو اس کے مستحقین تک پہنچانا ضروری ہے. اگر اس کے مستحقین یا ان مستحقین کا کوئی وکیل آپ کے تک نہیں پہنچتا ہے کہ آپ سے زکوٰۃ الفطر لے کر ان تک پہنچا دے, تو آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے ان تک پہنچا دیجیے, نہ کیا کریں. اور جس نے عید الفطر سے پہلے زکوٰۃ الفطر ادا کر دیا اس کی زکوٰۃ الفطر مانی جائے گی, اور جس نے عید کی نماز کے بعد زکوٰۃ الفطر ادا کیا وہ یہ کام صدقہ ہوگا, زکوٰۃ الفطر کی ادائیگی نہیں ہوگی. اس لیے حدیث ہے جس نے اس کو زکوٰۃ الفطر سے پہلے ادا کر دیا تو زکوٰۃ الفطر ہے, اور اگر کسی نماز کے بعد ادا کیا تو عام صدقات میں سے ایک صدقہ ہے, زکوٰۃ الفطر نہیں ہے. تو عید کی چاند دیکھنے کے بعد جو دوسرا عمل ہمیں کرنا ہے وہ کیا کرنا ہے؟ زکوٰۃ الفطر کی ادائیگی کرنا ہے اور مستحقین تک اس کو پہنچانا ہے. اب تیسری چیز کیا ہے؟ اب ہم عید کی تیاری کریں گے. کس کی؟ عید الفطر کی نماز کی تیاری کریں گے. اب عید الفطر کی نماز کا حکم کیا ہے؟ کیوں ہم عید الفطر کی نماز کی تیاری کریں گے؟ عید الفطر در حقیقت اگر نصوص کی روشنی میں جایا جائے, دلیلوں کی روشنی میں جایا جائے, تو عید الفطر کی نماز واجب ہے. عید الفطر کی نماز واجب ہے. دلیل کیا ہے؟ ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی وہ روایت ہے جس میں وہ کہتی ہیں کہ ہمیں حکم دیا گیا کہ ہم عید کے دن نکلے اور پردہ نشی عورتوں کو بھی نکالے. تو ہمیں حکم دیا گیا عید کی نماز کے لیے نکلنے کی. اچھا یہی نہیں رکا, بلکہ حکم دیا گیا کہ وہ عورتیں جو پیریڈ میں جو نماز تو نہیں ادا کر سکتی ان کو بھی حکم ہے کہ وہ نکلے, البتہ مسلح میں, عیدگاہ میں مسلیوں کے پیچھے بیٹھے. تو یہ اس چیز کی عورتوں کو حکم دیا گیا کہ وہ نکلے, پردہ نشی عورتوں کو نکالے, پیریڈ والی عورتوں کو بھی نکلنے کا حکم دیا گیا, ہمیں کس بات کی طرف دلالت کرتا ہے؟ اس بات کو بتاتا ہے کہ اگر نکلنا اتنا ضروری ہے تو جس چیز کے لیے نکلنا ہے وہ بھی اس سے زیادہ ضروری ہے. اور قرآن کی آیت میں فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ, اپنے رب کے لیے نماز پڑھو, یہاں عیدین کی نماز کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. تو قرآن کی آیت تو ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت, اور اسی پر جتنے خلفائے راشدین اس کے بعد کے ائمہ سارے کے سارے لوگ اس بات پر متفق ہیں, بلکہ بعض فقہاء نے اجماع تک نقل کیا ہے کہ وجوب کی درجے تک پہنچتی ہے. لیکن اجماع صحیح نہیں ہے, کیونکہ بہت سے علماء نے اختلاف کیا ہے کہ سنت مؤکدہ ہے, بہت لوگ کہتے ہیں فرض کفایہ ہے, لیکن صحیح بات یہ ہے کہ وہ واجب ہے. تو عید کی نماز کیا ہے؟ واجب ہے. اب عید کی نماز واجب ہے, اب اس کے بعد ہو گیا کہ عید کی نماز کب ہے اور کہاں ہے. عید کی نماز کا جو وقت ہے وہ سورج کے طلوع ہو جانے کے بعد, نکل جانے کے بعد, جب سورج ایک نیزے کے برابر بلند ہو جائے تو وہاں سے عید کی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے. یعنی ایسا مان لیجئے کہ جو سورج کی نکلنے کی جگہ ہے وہاں سے نکل کر ایک نیزے کے برابر وہ سورج اوپر ہو گیا, اب یہاں سے عید کی نماز شروع ہو جاتی ہے. اور عید کی نماز کا وقت کب تک رہتا ہے؟ زوال شمس تک رہتا ہے, زوال شمس تک رہتا ہے. تو عید کی نماز کا وقت کیا ہے؟ کہ ہم جب سورج ایک نیزے کے برابر بلند ہو جائے اس وقت عید کی نماز شروع ہوتی ہے, اور یہاں تک کہ زوال ہو جائے, سورج کے زوال کا وقت ہو جائے, اس وقت تک عید کی نماز رہتی ہے. عید کی نماز کہاں ہے؟ عید کی نماز اصل ہے عیدگاہ میں پڑھنا. اور یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہوں گے, کچھ اہل ثروت بھی بیٹھے ہوں گے, میں ان سے گزارش بھی کروں گا کہ اسلام نے جس شاعر کو, جس عبادت کو جہاں ادا کرنے کا حکم دیا ہے, ہماری
तमाम तर कोशिश होनी चाहिए कि हम उस इबादत को वहीं अदा करें। हालत मजबूरी उधर की बिना पर हमारे लिए जायज़ है मस्जिदों में ईद की नमाज पढ़ना। मजबूरी की सूरत में उधर की बिना पर मस्जिदों में ईद दिन की नमाज पढ़ना जायज़ है। अलबत्ता अफजल क्या है कि हम मुसल्ला में जाकर नमाज पढ़ें, ईदगाह में जाकर नमाज पढ़ें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि अल्लाह के रसूल मदीना से निकल के मुसल्ला की तरफ जाते थे और वहाँ नमाज पढ़ा करते थे। तो ईद की नमाज का असल जो मकाम है वो असल जगह ईदगाह है, असल जगह ईदगाह है। इसलिए हमें उस शायर का एहतमाम करना चाहिए। हमारे कौम का बड़ा अलमिया है कि इजलास के लिए हम करोड़ों रुपये खर्च कर देंगे कि हमारा जलसा हो जाए। मैं जलसा का मुखालिफ नहीं हूँ, मैं जलसे का मुखालिफ नहीं हूँ, लेकिन एक जलसा जो है हमारे ऊपर वाजिब नहीं है न फ़र्ज़ है, लेकिन उस चीज़ के लिए हम करोड़ों रुपया खर्च कर देंगे और 5-6 महीना पहले उसके लिए प्लान करेंगे, ठीक है। और ईद की नमाज साल में 2 मरतबा आती है और साल में 2 मरतबा इस नमाज को पढ़ना है, साल भर हमारे लिए इसके पास प्लानिंग नहीं होती है। मुंबई में बहुत सी जगह हैं, बड़ी बड़ी जगह हैं जो हमें किराए पर दिन भर के लिए या घंटे 4 घंटे के लिए मिल सकती हैं, जहां इन शायर को हम अंजाम दे सकते हैं, लेकिन नहीं। हमारे मुशायरे हो सकते हैं, हमारे जलसे हो सकते हैं, हमारी दीगर तकरीबात हो सकती हैं, लेकिन ईद की नमाज के लिए हमारे पास मजबूरी है, उज़र है, इसलिए हम मस्जिद में नमाज़ पढ़ लेंगे। तो असल क्या है, ईद की नमाज हमें मुसल्ला में पढ़ना है, ईदगाह में जाकर पढ़ना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल यही था कि आप ईद की नमाज जो है मुसल्ला में जाकर पढ़ते थे। तो ये हो गया कि ईद की नमाज। अब ईद की नमाज कैसे है, किस तरह है? तो ईद की नमाज 2 रकत है। अल्लाह के रसूल की हदीस है कि अल्लाह के उसने ईद की नमाज 2 रकत पढ़ी, ना उससे पहले कोई सुन्नत पढ़ी ना उसके बाद कोई सुन्नत पढ़ी। तो ईद की नमाज कितनी है, 2 रकत है। और 2 रकत नमाज की कैफियत जो होगी थोड़ी सी मुख्तलिफ होगी। वो क्या होगी कि पहली रकत में तकबीर तहरीमा के बाद, यानी अल्लाह उबर कहकर जब आप नीयत बांधते हैं तो पहली रकत में तकबीर तहरीमा के बाद 7 तकबीरें जायद पढ़ेंगे, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर 7। फिर आप सूरह फातिहा, दीगर सूरत, रुकू, सजदा, फिर आप सर उठेंगे और अल्लाह अकबर कहकर जब आप नियत बांध लेंगे फिर आप 5 मरतबा तकबीर जायद कहके फिर सूरह फातिहा और दीगर सूरत पढ़कर नमाज पढ़ेंगे। खाली जुमा की नमाज से इस नमाज में फ़र्क क्या है कि इसमें 12 तकबीरें जायद होती हैं, 7 तकबीरें पहली रकात में और 5 तकबीरें दूसरी रकात में, वरना जुमा की नमाज की तरह ये नमाज से। अब यहाँ नुक्ता है, एक नुक्ता ये कि क्या इन 7 जायद तकबीरों में हाथ का उठाना ज़रूरी है? इस सिलसिले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई मरफू हदीस नहीं मिलती। मैं अपनी इल्म में तो हो सकता है कोई हदीस, लेकिन मैं नहीं पाया, कोई मरफू हदीस नहीं मिलती है। खाली अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला का कौल मिलता है कि अल्लाह के रसूल हाथ उठाया करते थे, लेकिन खाली अब्दुल्ला बिन उमर का कहना ये से सुन्नत के लिए काफ़ी नहीं है। इसलिए सही बात यह है कि उन जायद तकबीरों में हाथ का ना उठाना ही बेहतर है, हाथ का ना उठाना ही बेहतर है। तो इन तकबीरों में हम हाथ नहीं उठाएंगे। उसके बाद इन दोनों रकतों में पढ़ना क्या है, इन दोनों रकतों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2 अमल साबित है। कभी कभार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली रकत में सूरह आला और दूसरी रकत में सूरतुल गाशिया पढ़ा करते थे, पहली रकत में सूरतुल आला और दूसरी रकत में सूरतुल गाशिया पढ़ा करते थे, और कभी कभी पहली रकत में सूरह काफ और दूसरे में सूरतुल कमर पढ़ा करते थे। तो दोनों अल्लाह के रसूल की सुन्नत है, इसलिए इमाम साहब को चाहिए कि कभी कभी सूरह आला और गाशिया पढ़ाएं और कभी कभी सूरह काफ और सूरह कमर भी पढ़ाएं। लेकिन एक बात और है कि अगर आप सूरह काफ और कमर पढ़ा रहे हैं तो लंबी सूरतें, इतवाले मुफस्सर में से हैं, लंबी सूरतें हैं, तो ऐसी सूरत में अगर इमाम सुनता है कि कोई बच्चा रो रहा है तो उसको क्या करना होगा, तख़फ़ीफ़ करना होगा ताकि उस बच्चे के रोने को जैसे इमाम मुतासिर ना हो जाए। अल्लाह के रसूल की हदीस है कि मैं नमाज पढ़ाता हूँ और वसा औकात में बच्चों के रोने की आवाज़ सुनता हूँ तो मैं नमाज को हल्की कर देता हूँ ताकि माँ मुस्तरब ना हो, परेशान ना हो। तिर्मिज़ी की रवायत है, सही रवायत।
कभी कभी सूर्य काफ और सूर्य कमर पढ़ना चाहिए, और अगर ऐसी कोई बात ना हो तो मुकम्मल पढ़ना चाहिए। अगर ऐसी सूरत हाल आ जाए कि कोई बच्चा रो रहा है तो तख़फ़ीफ़ करना भी जायज़ है। तो ये दोनों रकतों में हमें कौन कौन सी सूरतें पढ़ना ये साबित हो। अब ईद की नमाज के बाद खुतबा है। बहुत से लोग ईद की नमाज से पहले खुतबा देते हैं। हकीकत ये है, तहकीक बात ये है कि सही सनद से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से या सहाबा से नमाज से पहले खुतबा साबित, जो चीज़ साबित है वो ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद खुतबा दिया करते थे। लोगों की तरफ जब नमाज पढ़ा लेते तो लोगों की तरफ मुतवज्जो होते और खुतबा देते। यही अमल अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का रहा, यही अमल हज़रत उमर, उस्मान, अली और दीगर सहाबे कराम का, खुलफा का रहा कि नमाज के बाद खुतबा दिया करते थे। इसलिए जो ईद का खुतबा होगा वो ईद की नमाज के बाद होगा, और मुसल्लीन को चाहिए कि वो ईद के खुतबे को बैठकर सुने। इस खुतबे में इमाम वक्त की जो मसाइल हैं, वक्त के जो हालात हैं, उसमें मुसलमानों की रहनुमाई करे, औरतों को उभारे कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, ज़्यादा से ज़्यादा सदक़ात करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईदेन के मौके पर जब खुतबा दिया करते थे तो मुसलमानों को बहुत सारी बातों की तरफ आगाह करते थे, और इस तरह औरतों को जो है जन्नत और जहन्नम की तस्की कराते थे, उन्हें इबादत और ज़कात और सदक़ात पर उभारा करते थे। अब यहाँ एक नुक्ता और रह गया। आप ईद की नमाज निकले घर से पढ़ने के लिए, आप सेंटर आ रहे थे या कहीं जा रहे थे, लेकिन इत्तेफाक से ट्रैफिक आ गई और आप वहाँ नहीं पहुँचे। अब आप क्या करेंगे? अब आप क्या करेंगे? क्या हुक्म है उस शख्स के लिए जिसकी ईद की नमाज बाद जमात छूट जाए? तो उसके लिए यही है कि वो बाद में दो रकअत नमाज पढ़ ले, बाद में वो दरकात नमाज पढ़ ले, यही उसके लिए। अगर लोग इकट्ठा हैं और लोग हैं कि जमात बना सकता है तो बेहतर है कि जमात बना ले, और अगर नहीं लोग हैं तो अकेले हैं तो भी वो दरकात नमाज पढ़ ले। इसी से मिलता जुलता मसाला है कि अगर ईद का दिन जुमा के दिन पड़ गया तो क्या करेंगे? तो इस सिलसिले में जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई है कि अल्लाह के रसूल ने ईद की नमाज पढ़ाई और जुमा का इख्तियार दे दिया, चाहे तो आप जुमा पढ़ें या जुहर पढ़ें, दोनों आपके लिए जायज़ है, और अल्लाह के रसूल ने जुमा पढ़ाई थी। तो अगर जुमा के दिन ईद पड़ती है तो आप ईद की नमाज पढ़ेंगे, और जुमा के लिए आपके लिए इख्तियारात है, चाहे आप जुमा की नमाज पढ़ें या जुहर की नमाज पढ़ें, आप गुनहगार नहीं होंगे। अब जब आपकी ईद की नमाज ख़त्म हो गई तो यहाँ जा कर के अहकाम ख़त्म हो जाते, जो मुख्तसर अहकाम थे वो ख़त्म हो गए। अब तीसरा नुक्ता जो हमारी तकरीर का था वो था ईद के आदाब। ईद के आदाब में से क्या है? तो ईद के आदाब में से ये है कि आप गुस्ल कीजिए। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आता है कि वो गुस्ल क्या करते थे, उसका अहतमाम क्या करते थे। तो ईद की नमाज के लिए आप गुस्ल करें, अलबत्ता गुस्ल आपके लिए वाजिब नहीं है। अगर आपको कोई लाहिका है, कोई मर्द लाहिक है तो कोई मसला नहीं, अगर आप तंदुरुस्त हैं, कर सकते हैं तो आप गुस्ल करें। गुस्ल करने के बाद आप खुशबू लगाएं, अच्छे से अच्छा खुशबू जो आप पास मुयस्सर हो वो खुशबू आप लगाकर आइए। उसके बाद आपके पास जो सबसे बेहतर कपड़ा हो आप उस कपड़े को ज़ेबतन कीजिए पहनिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, अल्लाह के रसूल एक आदमी जो है बड़ा अच्छा जोड़ा बेच रहा है रेशम का, आप खरीद लीजिए और ईद के दिन आप पहना कीजिए, या जब आपके पास कोई डेलीगेट आए तो उस दिन पहना कीजिए। तो अल्लाह ने कहा कि मुसलमानों का रेशम में कोई हिस्सा नहीं है, ये मुसलमान रेशम नहीं पहनते। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत का असर है कि वो ईद के दिन सबसे अच्छा कपड़ा पहना करते, सबसे अच्छा कपड़ा पहना। तो ईद हमारा त्यौहार है, हमारे इस्लाम का शाइरा है, साल में एक मरतबा आता है, तो हमें जो भी अल्लाह तबारक तआला ने दिया है अच्छे से अच्छा उसको हमें पहनना चाहिए। उस दिन अपनी हद तक कोशिश होनी चाहिए कि हम अच्छे शक्ल में नज़र आए। अगर मैसर नहीं है तो ये अल्लाह तबारक तआला की हिकमत है कि अल्लाह तआला किसी को गनी, किसी को गरीब बनाया है, किसी को अमीर, किसी को फ़कीर बनाया है, तो अल्लाह तआला की हिकमत है, दिन कोशिश करना चाहिए। हो इसीलिए ज़कातुल फ़ित्र मुतय्यन किया गया है ताकि वो उस वक्त उनको पहुंच जाए और उससे वो अपने कपड़े खरीद सकें या अपनी दीगर ज़रूरियात के सामान खरीद सकें। ये इस्लाम की हिकमत यही है इसमें। तो जब आप गुस्ल कर लिए,
आपने अच्छा खुशबू लगा लिया और आपने अच्छे कपड़े पहन लिए, तो आप अपने सारे घर वालों को निकालिए नमाज के लिए, औरतों को निकालिए, छोटे छोटे बच्चों को निकालिए, ज़ईफ कमज़ोर लोग हैं उनको भी किसी तरह से अगर ले जा सकते तो ले जाइए। अभी उम्मे अतिया रज़ी अल्लाह तआला की रवायत हमने पढ़ी आपके सामने कि हमें हुक्म दिया गया कि हम खुद निकलें, पर्दा नशी औरतों को निकालें और उन औरतों को निकालें जो नमाज नहीं पढ़ सकती। सहाबे कराम का अमल था कि वो अपने छोटे छोटे बच्चों को ईदगाह ले जाया करते, तो अब हम सब के सब कपड़े पहनने के बाद ईदगाह की तरफ निकलें। अब जब ईदगाह हम निकल रहे हैं तो हमें क्या करना है, अल्लाह के रसूल की हदीस है खालिफ़ तरीक, रास्ते को बदलना है। जाते वक्त हम किसी रास्ते से जाएंगे और आते वक्त हम किसी और रास्ते से आएंगे, जाते वक्त हम किसी रास्ते से जाएंगे और आते वक्त हम किसी रास्ते से जाएंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आपके पास दो रास्ता नहीं है तो आप बहुत दूर जाकर आओ, मतलब मिसाल के तौर पर कि आपका एक मरकज़ का रास्ता जा रहा है और एक आपका वो इलाजी का रास्ता जा रहा है आपकी ईदगाह को, तो जाते वक्त मरकज़ के रास्ते से जाइए और आते वक्त इलाजी के रास्ते से जाइए। आसान हो तो सुन्नत की तदबीक करो, और अगर नहीं है तो कम से कम रास्ते ही में अगर जाते वक्त आप दाएं साइड से गए तो आते वक्त आप बाएं साइड जाइए। हिरसन अल सुन्ना, सुन्नत के हिस में, सुन्नत की तलाश में, तो आप क्या करेंगे रास्ता बदल कर जाएंगे और रास्ता बदल कर आएंगे। ईद की नमाज में एक हुक्म छूट गया बताना मुझे कि ईद की नमाज में न अजान है न इकामत है। अल्लाह के रसूल ने हदीस ने ईद की नमाज पढ़ाई बगैर अजान और इकामत के, तो ईद की नमाज में कोई अकामत नहीं है न कोई अजान है, बगैर अजान के बगैर अकामत के आप पढ़ेंगे। और इसी से एक मसला और है कि ईद के दिन ईद से पहले और ईद के बाद कोई सुन्नत नहीं पढ़ेंगे, ईद से पहले ईद के दिन कोई सुन्नत और नहीं पढ़ेंगे। अब यहाँ एक मसला आता है कि अगर आप मस्जिद में आ रहे हैं, आप मस्जिद में नमाज पढ़ने आ रहे हैं तो क्या करेंगे, आप मस्जिद में आ रहे हैं तो क्या आप ऐसे बैठ जाएंगे। अल्लाह आलम बिस्सवाब, जो मैं समझता हूँ कि अगर आप मस्जिद में आ रहे हैं तो आप तहियतुल मस्जिद पढ़कर बैठेंगे, इसलिए नहीं कि ईद के पहले की दुरकत पढ़ रहे हैं या ईद के बाद दुरकत पढ़ रहे हैं, इस नियत से नहीं, बल्कि इस नियत से कि ये मस्जिद है और मस्जिद के दाखिले के लिए दुरकत तहियतुल मस्जिद है, आप तहियतुल मस्जिद दुरकत ठीक है। और अगर आप मुसल्ला में नमाज पढ़ रहे हैं जहाँ आप ईदगाह में नमाज पढ़ने गए तो वहाँ पर कोई तहियतुल मस्जिद नहीं है, तो वहाँ आप क्या करेंगे बगैर अजान और इकामत की नमाज पढ़ेंगे और ऐसे ही ना कोई पहले सुन्नत पढ़ेंगे ना कोई बाद में सुन्नत पढ़ेंगे। एक और गलतफहमी बता दूँ, बहुत लोग समझते हैं कि अगर ईद के दिन अगर हमने फजर की नमाज नहीं पढ़ी तो हमारी ईद की नमाज नहीं होगी, फजर की नमाज नहीं पढ़ी तो ईद की नमाज नहीं होगी, इसलिए वो जिंदगी भर तो फजर का एहतमाम नहीं करते हैं लेकिन ईद के दिन बहुत एहतमाम करते हैं ठीक है। तो फजर की नमाज साल के 12 महीने 365 दिन आप पर फर्ज है, माफ नहीं है, और अगर आप ईद के दिन भी फजर की नमाज नहीं पढ़ते हैं तो इससे ईद की नमाज के सही होने और ना होने में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अलबत्ता आप गुनाह कबीरा का इत्तेकाब ही नहीं, आप एक रुकन को तोड़ रहे हैं जो जानबूझकर आप छोड़ रहे हैं, उसका हुक्म अलग है। लेकिन ईद की नमाज के लिए सलाते फजर का पढ़ना जरूरी नहीं है, जैसा कि बहुत से लोग कहते हैं सलाते फजर पढ़ना जरूरी है, हमेशा जरूरी है, लेकिन पढ़ते नहीं हो और खाली ईद की नमाज के दिन पढ़ो ये उसके लिए जरूरी नहीं। अब जब हम ईद गाह में जाकर ईद की नमाज पढ़ लिए, अब हम ईदगाह से जो लौटे हैं यानी ईद की नमाज पढ़ गए तो हमें एक दूसरे को मुबारकबादी देना है, क्या देना है मुबारकबादी देना है, और मुबारकबादी का कोई सही कौल या फरमान रसूलुल्लाह से साबित नहीं है, अलबत्ता सहाबे कराम से साबित है, वो कहते थे तकब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम, क्या कहते थे तकब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम, ये आपको ये तक वो बड़े बड़े तबरीकात तो बड़े बड़े कले जुमले ये सब नहीं होता था। और आज कल सोशल मीडिया पर तो नगमात के साथ न्यूज़ और लंबा चौड़ा होता है, सब नहीं, हम मुसलमान हैं और हमारे लिए हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस उसवा है और अल्लाह के रसूल के सहाबा हमारे लिए नमूना है, इसलिए हम उसी पर इक्तिफा करें जितना उन्होंने इक्तिफा किया है, ऐसा नहीं था कि वो नहीं कर सकते थे। इसलिए हमारे जो तबरीकात होनी चाहिए, हमारी जो तहनियात होनी चाहिए वो क्या है तकब्बलल्लाहु मिन्ना व मिनकुम तक होना चाहिए ठीक है। यही असल इस्लामी तरीक़ा है, शरई तरीक़ा है, किसका तबरीक तहनिया का। अलबत्ता जो मुआनका किया जाता है ईद के दिन लोग मुआनका करके एक दूसरे को मुबारकबादी देते हैं, इस सिलसिले में
हमें कोई हदीस नहीं मिली कि सहाबे कराम आपस में एक दूसरे से मुआनकात किया करते थे, एक दूसरे से गर्दन सीना मिलाया करते थे। इसलिए जो रुसवा, जो दलील, जो हदीस हमारे लिए साबित है उस पर हम अमल करें, और जो नहीं साबित है उस पर हम अमल ना करें। अच्छा, इस दिन और हमें दो चीज़ करना चाहिए। एक तो ये कि अपने अहल वयाल पर तवस्सो करना चाहिए, कुशादा दिली करना चाहिए। कुशादा दिली तो हमेशा करना चाहिए, लेकिन इस दिन थोड़ा खुलकर, चूँकि ईद का मौका है, खुशी का मौका है, तो ईद दिन बहुत सारे छोटी छोटी चीज़ें जो बच्चे मुतालबा करें तो उसको मान लेना चाहिए। बच्चे कहें झूला झूला दीजिए, बच्चे कहें कि मुझे थोड़ा जहाँ महजूरत ना हो, हराम चीज़ें ना हो, क्योंकि अल्लाह के रसूल का अमल किया था कि अल्लाह के रसूल जब हबशी लोग खेल खेला करते थे तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को सहारा दे करके अपने कंधे का और उनको दिखाया करते थे। ठीक है, तो ऐसे दिन पर बच्चों पर थोड़ा खुशी का इजहार कीजिए, और पूरे रिश्तेदारों का जो आपके रहम के रिश्तेदार हैं उनको फ़ोन कीजिए, उनसे बातचीत कीजिए, उनको दावत दीजिए, उनकी दावत में शामिल हो जाइए। ये मुकम्मल तौर पर आप एक दूसरे खुशी में शामिल होइए, ऐसा ना लगे कि ईद तो आई है मगर खुशियाँ नहीं आई हैं। और आप जो है ज़्यादा कुशादा दिल हों अपने रहम के रिश्तेदारों पर, उसके बाद आपके भाई हैं, आपके बहन हैं, या इसी तरह जो आपके कराबत के रिश्तेदार हैं वो हैं। और इस्लाम ने कराबतदारी का ख्याल हर जगह रखा है। आप अपना ज़कात निकाल लिए हैं, और आपके कराबतदारों में कोई ज़कात का मुस्तहिक है तो आपकी ज़कात का ज़्यादा मुस्तहिक है। आप ज़कातुल फ़ित्र निकाल लिए हैं, आपके कराबतदारों में ज़्यादा कोई मुस्तहिक है तो उसको निकालिए। ठीक है, एक और नुक्ता बता दूं कि बहुत से लोग इनके घरों में नॉन मुस्लिम नौकर काम करते हैं, तो बहुत से और गरीब हैं तो कहते हैं कि क्या हमको ज़कात दे सकते हैं। ख़ास तौर पर इस मसले में आता है, बहुत से लोग अपना फितरा जो है ज़कातुल फ़ित्र उनको दे देते हैं। आपको बता दूं ये ज़कातुल फ़ित्र मुसलमान गरीबों का हक है, मुसलमान मुस्तहिकीन का हक है, और इस्लाम ने उनके लिए इसको रिज़र्व रखा है। इसलिए आप मुसलमान मुस्तहिकीन को दीजिए, अगर आपके आसपास है तो, अगर आपके आसपास नहीं तो आपके से थोड़ा दूर जो उनको दीजिए, वरना आप बैतुल माल में या वो लोग जो वकालत वकील बनकर आते हैं ज़कातुल माल का उनको दीजिए, लेकिन नॉन मुस्लिम गरीब आपकी ज़कात का उसके, हाँ आप उसको मदद कर सकते हैं, अल्लाह ने आपको दिया उसको दे सकते, लेकिन ये हक मुसलमान का है, मुसलमान का। ये चंद बातें थी जो ईद की मशरूयत, ईद के अहकाम और ईद के आदाब से मुतालिक थी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक हम और आपको नेक अमल की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह तबारक बाकी अय्याम जो हमारे लिए बचे हैं उनमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत की तौफीक अता फरमाए, और ये ईद हमारे लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन रहमत बरकत खुशियों का ज़रिया बनाए। अल्लाह ताला हमारी तमाम बात कबूल फरमाए। आमीन रब्बुल आलमीन। व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सल्लल्लाहु अला नबी मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।